الحمد لله الذي رفع السماء بقدرته ودحى الأرض بمشيئته واستوى على العرش بقوته ليس له بديل ولا عديل ولا شارك ولا مشارك ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم إنكم على بينة من ربكم ما لم تظهر فيهم سكرتان سكرة الجهل وسكرة حب العيش فإنكم تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتجاهدون في سبيل الله فإذا ظهر فيكم حب الدنيا فلا تأمرون بالمعروف ولا تنهون عن المنكر ولا تجاهدون في سبيل الله القائلين يومئذ بالكتاب والسنة كالسابقين الأولين من المهاجرين والأنصار أو كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم میرے محترم پیارے بھائیو اللہ کی دین کی بات کو بہت دھیان کے ساتھ سننا ہے اس لیے کہ دین کی بات دھیان کے ساتھ سننا یہ کانوں کی عبادت ہے یہ کانوں کا وظیفہ ہے اور دل سے بات کو ماننا یہ دل کا وظیفہ ہے سننا بھی ہے ماننا بھی ہے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین کی صفت تھی سمعنا واطعنا کہ صحابہ کا مجمع اطاعت کے ساتھ بات کو سنتا تھا ایک ہوتا کہ بات کو سننا نافرمانی کے ساتھ ایک بات کو سننا اطاعت کے ساتھ سمعنا وعصینا یہودی اللہ کے نبی کی بات کو سنتے تھے لیکن نافرمانی کے ساتھ صحابہ اللہ کے نبی کی بات کو سنتے تھے اطاعت کے ساتھ اللہ کی دین کی بات کو دھیان کے ساتھ سننا ہے ایک گوش دل اور ایک گوش دل کہ جانوروں کی بھی کان ہے لیکن جانور بات سمجھتے نہیں اور ایک گوش دل کہ اللہ کے دین کی بات کو دل کے کانوں کے ساتھ سننا دل کے کانوں کے ساتھ صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ ہم نے تو اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی ہاتھوں پر اس بات پر یہ کی تھی یا رسول اللہ ہم تو آپ کی باتوں کو سنیں گے اور آپ کی باتوں کو مانیں گے بایعنا علی یدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی السمع والطاعہ مکرہا او منشتا ناگواریوں کے اندر بھی سنیں گے خوشگواری میں بھی سنیں گے ناگواریوں کے اندر بھی مانیں گے اور اچھے حالات میں بھی مانیں گے قرآن کریم اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگوں کے بارے میں فرمایا اے محمد صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم آپ میرے ان بندوں کو خوشخبری سناؤ جو دین کی بات کو دل کے کانوں کے ساتھ سنتے ہیں دل کے کانوں کے ساتھ فبشر عباد الذین یستمعون القول جو اللہ کے دین کی بات کو دل کے کانوں کے ساتھ سنتے ہیں بیان کے سننے سے مزاج بدلتا ہے ذہن بدلتا ہے اور قربانی سے دل بدلتا ہے اور جو بات دل میں آتی ہے وہ اثر کرتی ہے حضرت فرماتے تھے پہلے بات دل میں آئے گی پھر عمل میں آئے گی جو بات دل میں آئے گی وہ دعوت میں آئے گی جو دعوت میں آئے گی وہ عمل میں آئے گی اس نے بات کو دل میں اس طریقے پر اتارنا ہے جس طرح ہم گولی کو اتارتے ہیں ایک بیمار آدمی گولی کو پیٹ میں اتارتا ہے تاکہ مجھے شفا ملے جسمانی یقین کے ساتھ بتا رہے ہیں کہ گولی پہ ہوگا تو جسمانی شفا ہوگی منظور ہمارے سب فرماتے تھے
अल्लाह के दीन की बात को इस तरीके पर सुनो जिस तरह बीमार डॉक्टर की बात को सुनता है। बीमार डॉक्टर की बात को किस तरह सुनता है? डॉक्टर ने मेडिसिन लिख रही, मेडिकल में गया, मेडिकल में गोली को लिखने के बाद दोबारा डॉक्टर के पास जाता है इत्मीनान के लिए कि गोली, हालांकि मेडिकल वाला लिख के जाता है सुबह पीनी है, शाम पीनी है, दोपहर को पीनी है, लेकिन डॉक्टर के पास दोबारा इसलिए जाता है ताकि मुझे मुकम्मल इत्मीनान हो जाए और मैं डॉक्टर की बात मानू तो मुझे शिफा मिले। आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम सैयदुल अतिब्बा है, मेरे नबी तमाम रूहानी डॉक्टरों के सरदार हैं। अल्लाह की बात में और अल्लाह के दीन की बात में रूहानी शिफा है, इससे दिलों की जमीर बनती है, दिलों को हयात मिलती है, दिल जिंदा होते हैं। गुनाह करते करते हमारे दिल गलाजतों के गटर हैं, जब दीन की बात दिल में जाएगी तो दिल के दिल जागेगा, जब दिल जागेगा तो इंसान का अमल जागेगा। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम, आप मेरे उन बंदों को खुशखबरी सुनाओ जो दीन की बात को दिल के कारों के साथ सुनते हैं। अल्लज़ीना यस्तमिउना अल-क़ौल फयत्तबिउना अहसना, यह फाए अरब जानते हैं, उलमा जानते हैं कि दीन की बात को दिल के कानों के साथ सुनने के बाद अच्छे तरीके पर अमल करते हैं। इत्तिबाए अहसन कहते हैं अमल की अच्छी शक्ल बनाना, कि अमल की अच्छी शक्ल बनाकर काम करते हैं, नमाज की अच्छी शक्ल बनाते हैं, तबलीग की अच्छी शक्ल बनाते हैं, नहज के मुताबिक काम करते हैं कि जैसा कहा वैसा करना, जितना कहा उतना करना, यह इत्तिबाए अहसन, हुस्ने उसलूब, हुस्ने तदबीर, अच्छे तरीके पर काम करना, काम की इस तरीके पर शक्ल निकालना कि सामने वालों के दिमाग में उतर जाए। इस अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम ने हजरत मुआज़ इब्ने जबल रज़ियल्लाहु तआला और अबू मूसा अशअरी दोनों को यमन बना यमन भेजा अल्लाह के दीन के तकाज़ों पर। मुआज़ जबल को ऊपर के इलाके में भेजा, अबू मूसा अशअरी को सना वगैरह की तरफ नीचे भेजा। आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम ने दोनों को हिदायत दी, बशरा वला तुनफिरा, कि यमन को जा रहे हो लेकिन यमन वालों को खुशखबरी सुनाना, नफरत मत दिलाना कि नफरत से इंसान टूटता है या खुशखबरी से इंसान बढ़ता है। अम्बिया अलैहिस्सलाम की दावत में सिर्फ दो चीजें हैं, तरगीब है और अखलाक है, कि मजमे को जोड़ने के लिए तरगीब दो, तरगीब दो फजाइल वाला दीन, फजाइल वाला इलम। हज़रत इब्राहिम साहब फरमाते हैं दावत बरकात हूँ कि जिस तरीके पर तुम अपने वज़ाइल पढ़ते हो इस तरह मैं फ़ज़ाइल आमाल सदक़ात को बतौर वजीफे के पढ़ता हूँ। ये हमारी इनफिरादी आमाल में एक अमल है फ़ज़ाइल आमाल का मुतारा। जब उम्मत के पास फ़ज़ाइल का इलम नहीं होगा तो तरगीब की कोई बात नहीं कर सकता। तरगीब के इलम के लिए इलम के फ़ज़ाइल सुने, तालीम के हलकों में, अल्लाह के दीन की बातों में, उलमा के बयानों में कि फ़ज़ाइल का इलम सुनेगा तो उम्मत फ़ज़ाइल की बात करेगी। कि उम्मत को दीन में आने के रास्ते सिर्फ दो ही हैं, या तो तरगीब है या तो अखलाक है। कि तरगीब से मजमा जुड़ेगा और अखलाक के अखलाक में सबसे बड़ी चीज़ जेलना है, अखलाक में सबसे बड़ी चीज़ सब्र है, जेलना है। अम्बिया अलैहिस्सलाम जेलते थे, सब्र करते थे। से जहाँ अल्लाह ने कुरान करीम में तबलीग का हुक्म फरमाया है ना, और तबलीग के हुक्म के बाद अल्लाह ताला ने सबर का हुक्म फरमाया। अब कुरान करीम की स्टडी करो, मुतारा करो, वअमुर बिल मारूफ वनह अनिल मुनकर वस्बिर अला मा असाबक फमन अहसनु कौलन मिम्मन दअा इला अल्लाह, उससे अच्छी बात किसकी होगी जो अल्लाह के बंदों को अल्लाह की तरफ बुलावे, वअमिल सालिहा अमल करते हुए बुलावे। दावत और इबादत दोनों को जमा करके कुरान ने आगे कहा है वमा युलक्काहा इल्ला अल्लज़ीन सबरू, ये काम वही लोग कर सकते हैं जिनकी जिंदगी में जेलना होता है। उद्उ इला सबीली रब्बिका बिल हिकमा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम, अपने रब के रास्ते की तरफ लोगों को दावत दो, बिल हिकमा वल मौइज़तिल हसना, हिकमत से उनको करीब करो, अच्छे नसीहत से उनको करीब करो। आगे कुरान में है वस्बिर वमा सबरुका इल्ला बिल्लाह वला तहज़न अलैहिम वला तकू फी दैक़िम मिम्मा यमकुरून इन्नल्लाहा मअल लदीना तक़ौ वल्लदीना हुम मुहसिनून। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम, हिकमत से दावत देने पर भी हालात आएंगे,
तो नबी इस तरीके पर सबर करो जैसे पहलों ने सबर किया। वला तहजन अलैहिम, गमगीन मत हो, दिल में कुछ मत करो। अल्लाह उन लोगों के साथ है जिनकी जिंदगी में तकवा है और जिनकी जिंदगी में नेकी है। इन्नल्लाहा मअल लदीन तक़ौ वल्लदीन हुम मुहसिनून, अल्लाह तबारक व तआला की मईयत उस मजमे के साथ है जिनकी जिंदगी में तकवा है और जो सिफत एहसान से जिंदगी गुजारते हैं, नेकी करते हुए लोगों को दावत देते हैं। जहां कुरान करीम में दावत का हुक्म है वहां सबर का हुक्म है। या अय्युहल मुद्दस्सिर, ये चादर को ओढ़ने वाले नबी, तुम खड़े हो जाओ, आगे है वली रब्बिका फसबिर, अपने रब के लिए सबर करो। कुरान करीम में जहां दावत का हुक्म है वहां सबर का हुक्म है कि उम्मत को दीन पर लाने के लिए सिर्फ दो ही पहलू हैं, एक तो तरगीब वाला इलम, फजाइल वाला इलम, और एक अच्छे अखलाक। और अखलाक के अंदर भी सबसे बड़ी जो बुनियादी बात है वो झेलना। मेरे आपा सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम खूब सबर किया, हमारे काम में शिकायत करेंगे, हमारे काम में सबर है। शिकायतों का खाना नहीं है हमारे हाथों, सबर का खाना है। लोगों से कहोगे शिकायत हो जाएगी, अल्लाह से कहोगे दुआ हो जाएगी। अल्लाह से कहना है कि अल्लाह से कहोगे दुआ हो जाएगी, कि बातें अल्लाह से कहो, लोगों से नहीं। कि लोगों को कहने से शिकायत जबान पर आएगी, और शिकायत करने वाला कि शिकायत करने वाला और तनकीद करने वाला काम में जुड़ नहीं पाता। हज़रत मौलाना सफर मदर रहमतुल्लाह अलैह, काम में लगना तो बहुत ही आसान है लेकिन मौत तक लगे रहना बहुत कम इंसानों के हिस्से में आया है। दावत अंबिया के लिए सिफात अंबिया चाहिए, अंबिया अलैहिस्सलाम की दावत के लिए सिफात दावत, सिफात अंबिया चाहिए। और अंबिया की सबसे बड़ी दावत, अंबिया की सबसे बड़ी सिफत तहम्मुल है, हिल्म और बुर्दबारी व सबर अंबिया अलैहिस्सलाम की सिफत नहीं बल्कि नबूवत की अलामत है। नबूवत की सबसे बड़ी अलामत सबर है, नबूवत की सबसे बड़ी अलामत हिल्म है, बुर्दबारी है, झेलना है। मेरे आपा ने खूब सबर किया उम्मत को करीब करने के लिए। आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम ग़ज़वे हुनैन में माल गनीमत तकसीम कर रहे हैं, माल गनीमत तकसीम कर रहे हैं, माल गनीमत। एक इंसान ने कहा कि अल्लाह के नबी आज के माल गनीमत में आपने इंसाफ नहीं किया। मेरे नबी को कहा कि आज के माल गनीमत में आपने इंसाफ से काम नहीं लिया, तो आपने कहा अगर मोहम्मद रसूलुल्लाह इंसाफ नहीं करेंगे तो कौन इंसाफ करेगा। इअदिलू, इंसाफ से काम लेओ, कि इंसाफ तकवे से ज्यादा करीब है। हज़रत खालिद वलीद ने कहा या रसूलल्लाह ये तो मुनाफिक है, अगर आप कहो तो मैं उसकी गर्दन उड़ा लूं। दाली फजरी वरूकहू या रसूलल्लाह, मैं उसकी गर्दन को उड़ा दूं। आपने कहा नहीं, मैंने उसको फजर की नमाज पढ़ते हुए देखा है। और हदीस पाक में है जो फजर की नमाज की पाबंदी करता है फी जिम्मतिल्लाह, वो अल्लाह के जिम्मे में है। मन सलात सुबह फहु फी जिम्मतिल्लाह, रवाहुल बुखारी, के जो इंसान फजर की नमाज की पाबंदी करता है वो इंसान अल्लाह तबारक व तआला की जिम्मेदारी में आ जाता है। और अल्लाह के नबी की पक्की हदीस है रफतल फजरी खैरु मिनद दुनिया व मा फीहा, के फजर की दो रकातें दुनिया और दुनिया मा फीहा से बेहतर है। और मेरे नबी ने फरमाया अगर मुझे फजर की सुन्नतें पढ़ने के लिए मदीना मनोवरा के ऊंट रास्ते में कुचल डाले तो मैं फजर की दो रकात सुन्नतें न छोड़ू। जब फजर की दो रकात सुन्नतों की इतनी बड़ी अहमियत है तो फजर की दो रकात फर्ज की क्या अहमियत होगी। इसलिए मेरे नबी ने फरमाया जो इंसान जो ठंडी नमाजों को पढ़ेगा यकीन मानो इंसान जन्नत में दाखिल हो गया। मन सल्लल बर्दैन दखलल जन्ना, रवाहु तिर्मिज़ी, के जो इंसान जो ठंडी नमाजों की पाबंदी करेगा। उलमा ने कहा एक असर की नमाज है हाफिज़ु अलस सलावाती वस्सलातिल वुस्ता, के पांच नमाजों की पाबंदी करो, उसमें दरमियानी नमाज की पाबंदी करो जो कारोबार के बीच में आती है, और एक फजर की नमाज की पाबंदी पर अल्लाह जन्नत में दाखिल करेगा। और फरमा मेरे आपा सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम ने कि रातों के अंधेरों में मस्जिदों की तरफ चलने वालों को खुशखबरी सुनाओ कल कयामत के मैदान में नूरे ताम की। बशरिल मशाइन फिल दुलम इलल मसाजिद बिन नूर ताम यौमल कियामा, के रातों के अंधेरों में पैदल चलकर मस्जिदों में आने वालों को कल कयामत के मैदान में नूरे ताम की खुशखबरी सुनाओ, जो नूर उसके आगे भी दौड़ता होगा। नूरुहुम यस्फा बैन अईदीहिम व बिअयमानिहिम,
يقولون ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير. ये नूर उसके आगे भी दौड़ेगा, उसके दाहिनी तरफ भी दौड़ेगा और वो अल्लाह से दुआ करेगा, ये अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ फरमा दे. और नूर की रोशनी में इंसान जन्नत में पहुंच जाएगा. जो लोग फजर के नमाज के पाबंद हैं, यकीन मानो जन्नती हैं, क्योंकि रातें को अंधेरों में सर्दी के मौसम में इस्बाबुल वुदू फिल मकारे के नागवारियों के बावजूद ठंडे पानी से वुजू करना अल्लाह को बहुत पसंद है. अल्लाह तबारक व तआला कहता ठंडे पानी से वुजू करना, ठंडे पानी से वुजू करना कि ठंडी है नागवारी है और नागवारी में अल्लाह के हुक्म को पूरा करने के लिए अल्लाह को राजी करने के लिए अगर इंसान ठंडे पानी से वुजू करके फजर की नमाज पढ़ता है, रिवायत में अल्लाह उसके सारे गुनाहों को माफ कर लेते. तो महाजन जबल कहता रहा हूँ उस अबू मूसा अशअरी को फरमाया आप दोनों यमन जाते हो तो बशीरा वला मुनफ़िरा, वहां जाकर खुशखबरियां सुनाना नफरत मत दिलाना. हक के तस्कीरे करो, बातिल के तस्कीरे मत करो कि हक के तस्कीरों से हक फैलता है कि बातिल के तस्कीरों से कि बातिल फैलता है. हज़रत उमर फरमाते थे बातिल को खामोशी के साथ मारो, अमीतुल बातिल अमीतर की जिक्र ही, कि बातिल का जिक्र ही मत करो तो बातिल खत्म हो जाएगा. इसे हमारे तबलीग में भलाई का हुक्म करना हमारी तबलीग का उसूल है कि ईमान बनेगा तो इंसान हराम से बचेगा, कि नमाज बनेगी तो इंसान बेहयाई से रुकेगा, कि इल्म आएगा तो इंसान जहालत से दूर हो जाएगा, कि जिंदगी जिक्र वाली बनेगी तो गफलत खत्म हो जाएगी, इकराम आएगा तो लड़ाई झगड़े खत्म हो जाएंगे, इखलास आएगा तो रिया खत्म हो जाएगा, अल्लाह के रास्ते में निकलेगा तो पूरे दिल पर चलने का जज्बा पैदा हो जाएगा. कि अल्लाह के रास्ते के निकलने के जमाने में और मकाम पर लोगों को खुशखबरियां सुनाना कि नफरतें मत दिलाना, काम नहीं करोगे तो ये होगा नहीं होगा, जो करते हैं उनकी कदर करें, जो नहीं करते उनकी फिक्र करें, कि जो काम करते हैं वो काम करने वाला मजमा हमारा मुआविन है. हज़रत मौला सा फरमाया करते रहमतुल्लाह अलैह दावत के काम की जिम्मेदारी हर एक इंसान पर अकेले की है, हर इंसान ये समझे मेरी अकेले की जिम्मेदारी है सारी इंसानियत को अल्लाह के दीन पर लाना. अगर कोई मेरा पाए गश्त के साथ कहता है, मस्जिद व जमात के साथ कहता है तो एहसान है कि मेरा तआवुन कर रहा है. दुकान मेरी है दुकान हमारी है फर्क है, मेरी है तो वक्त की पाबंदी होगी, ग्राहकों की पाबंदी होगी, ग्राहकों को पहचानेगा वक्त की पाबंदी करेगा कि मेरी है. हमारी है तो भाई भी आएगा, चचा भी आएगा, फूफा भी आएगा, बेटा भी आएगा, ये कोई भी बैठ लेगा, दावत का काम मेरा है मुझे करना है. फिर दूसरी बात फरमाई ए माज इब्ने जबल यस्सिरा वला तुहस्सिरा, आसानी करके दीन पेश करना, दीन को मुश्किल बनाकर पेश मत करना. अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम की तबलीग में रहबरी है रहनुमाई है यस्सिरा वला तुहस्सिरा, कि दीन में आसानी पैदा करो, दीन में आसानी पैदा करो कि मजमा तुम्हारी बात को समझे, ये फसाहत है ये बलावत है कि तुम्हारी मजमा तुम्हारी बात को समझे. किसी की नकल मत उतारो, रटी रटाई बात मत करो. यस्सिरा वला तुअस्सिरा, कि दीन को आसान बना के पेश करो, मुश्किल बनाकर पेश मत करो. अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह ने मुझे आसान बनाने के लिए दीन को आसान बनाने के लिए अल्लाह ने मुझे महफूज किया है. इन्नमा बुइस्तु मुयस्सिरीन वला तुअस्सिरीन, कि दीन को आसान बनाकर पेश करें. तो हमारे कामिल रिवाज तरगीब तरगीब ए मोहम्मद सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम, उन लोगों को खुशखबरी सुनाओ जो दीन की बात को दिल के कानों के साथ सुनते हैं और सुनने के बाद इत्तिबाए अहसन करते हैं. फयत्तबिउन अहसना, दीन पर अच्छी तरीके पर अमल करते हैं, अच्छी तरीके पर अमल करते हैं. सलमान फारसी रजी अल्लाह तआला अन्हु मदीना मुनव्वरा में रहते थे और अबू दरदा रजी अल्लाह तआला अन्हु मुल्के शाम में रहते थे. अबू दरदा इस उम्मत के फकीह हैं. अबू दरदा मेरे नबी ने कहा मेरी उम्मत का फकी अबू दरदा है, मेरी उम्मत के सबसे बड़े आलिम मुआज़ बिन जबल हैं. अअलमुहुम बिल हलाल वल हराम, मेरी उम्मत में सबसे ज्यादा हलाल और हराम को जानने वाले मुआज़ बिन जबल हैं. मेरी उम्मत के सबसे बड़े अमीर अबू उबैदा बिन जर्रा हैं. हर उम्मत का कोई अमीर होता है, मेरी उम्मत का अमीर अबू उबैदा बिन जर्रा है. अब्दुर्रहमान रहमान का ताजिर है,
खालिद मेरा सैफुल्ला है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम ने सहाबा के मराकिब सुनाए, सहाबा के सामने सहाबा की तारीफ की, सहाबा के सामने तुम तो ये हो, तुम तो ये हो। आपने कहा एक ऐसा इंसान है कि जब वो जन्नत में दाखिल होगा तो आठों दरवाजे से पुकार आएगी, मरहबन मरहबन। तो सलमा ने फारसी ने पूछा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐसा खुश नसीब वो इंसान कौन होगा कि जन्नत के आठों दरवाजों से मरहबा की आवाज आएगी? आपने कहा अबू बकर। अबू बकर जन्नत के आठ दरवाजे से अबू बकर की आवाज आएगी। फिर मेरे नबी ने फरमाया, अबू बकर का जन्नत में दाखिल होना ये उसके अमल की बुनियाद पर नहीं होगा, उसके ईमान की बुनियाद पर होगा। पूरा मजमा मुस्तिर हुआ, अबू बकर मुस्तकीम रहे अल्लाह के नबी के दुनिया से पर्दा फरमाने के बाद। अयन कुसुद्दीन वहां हय्युन, के दीन में कमी हो बस सिद्दीक अकबर जिंदा ये नहीं हो सकता। अज़वाज मुतहरात की लाशें मदीने के भेड़िए खा सकते हैं, सिद्दीक अकबर का बदन का टुकड़ा टुकड़ा हो सकता है, अल्लाह के रास्ते में अपनी जान को गवा सकता है, लेकिन जिस सतह पर मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम दीन को छोड़कर गए थे उस सतह में कभी नहीं आ सकते। अगर कोई इंसान ज़कात के देने में एक रस्सी का भी इनकार करेगा तो मुझसे जिहाद करता रहूंगा, लड़ता रहूंगा, यहां तक कि मैं अल्लाह के रास्ते में शहीद हो जाए। दीन की हिफाजत अबू बकर ने की। कौर रजी अल्लाह तआला अन्हु, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम के बड़े सहाबी हैं, बड़े सहाबी। सलमान फारसी, मेरे नबी ने कहा अबू दरदा इस उम्मत के फकी हैं, और सलमान फारसी मेरे अहले बैत में से हैं। सलमान मिन्ना मिन अहले बैत, कि सलमान तो अहले बैत में से है, सलमान फारसी हमारे घर के आदमी है। हालांकि सलमान फारसी हमारी तरह अजमी ने अरबी नहीं है, सलमान न मक्की है न मदनी है, ये सलमान फारसी तो ईरानी है। इंडिया की जिस तरह हम अजमी लोग हैं अरबी नहीं है, सलमान फारसी भी अरबी नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला दीन का काम लेने के लिए अल्लाह अरबों का मोहताज नहीं, न अरबी के अजमी पर फजीलत है, न अजमी के अरबी पर फजीलत है, न गोरे की काले पर फजीलत है, न काले की गोरी पर फजीलत है, कि अल्लाह तबारक व तआला की फजीलत वाला कौन। इन अकरमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम, अल्लाह तबारक व तआला की निगाह में सबसे बड़ा मुअज्जज वो है जिसने मेहनत करके जिंदगी में तकवा बनाया, अल्लाह का डर दिल में बनाया, ईमान मजबूत हो, दिल में तरह दिल में तकवा हो, वो अल्लाह तबारक व तआला की निगाह में मुकर्रम है, अल्लाह की निगाह में। सलमान फारसी मेरे नबी ने कहा सलमान मिन्ना मिन अहलिल बैत, सलमान फारसी तो अहले बैत में से है। एक बार सलमान फारसी सुहेब रूमी बिलाल हबशी तीनों मस्जिद के कोने में बैठे हैं, और कैस इब्ने मुताफिया इन तीनों के पास आया, कहा तुम तीनों दिन का काम ज्यादा नहीं कर सकते? तो सलमान फारसी ने पूछा क्यों क्यों नहीं कर सकते? कि तुम तो अजमी हो, हम अरबी हैं, कुरान भी अरबी है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम की लुगत भी लैंग्वेज भी अरबी है, तो हम जितना अरब का मजमा उनको साथ दे सकता है। बिलाल तुम तो एथियोपिया से आए हो, सुहेब तुम तो इटाली रूम से आए हो, और सलमान तुम तो फारिस ईरान से आए हो, तुम्हारी जबान अरबी नहीं, इसे तुम अल्लाह के नबी का दीन का साथ दे सकते। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम के बड़े सहाबी हज़रत मुआज़ इब्ने जबल इमाम उलमा मस्जिद के कोने में बैठे बैठे उसकी बात सुनते हैं, जाकर कहा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कैस इब्ने मुताफिया ने इन तीनों के बारे में ये बात कही है, अल्लाह तबारक व तआला के हाथ जबान नहीं देखी जाती, अल्लाह की निगाह में कुर्बानी देखी जाती है। हज़रत मौला ऐसा फरमाते थे कुर्बानी होगी कुर्बानी, अल्लाह तबारक व तआला खतरात के माहौल में तुम्हारी हिफाजत करेगा, जब उम्मत से कुर्बानी खत्म हो जाएगी अल्लाह बादशाहत के माहौल में उम्मत को मिटाएगा। जब भी दीन चमका है कुर्बानी से चमका है, और जब भी दीन चमकेगा कुर्बानी से चमकेगा। अल्लाह तबारक व तआला के हाथ बंदे की तलब देखी जाती है, बंदे की कुर्बानी देखी जाती है, कि बंदे के दिल में तलब कितनी है कुर्बानी कितनी है। जब मुआज़ बिन जबल ने बात कही, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम का चेहरा मारे गुस्से के लालदार हो गया। आप जब गुस्से होते थे ना तो आपका चेहरा सुर्ख हो जाता था। आपने कहा अस्सलाम जामिया, लोगों मस्जिद में नमाज पढ़ो। पूरा सहाबा का मजमा मस्जिद नबी में आ चुका, यह ऐलान था लोगों को जमा करने का, अस्सलाम जामिया, ये पूरा का पूरा मजमा मस्जिद नबी में नमाज पढ़े।
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद के मिंबर पर खड़े होकर फरमाया, मैं कैस इब्ने मुताकिया को देख रहा हूं, अल्लाह ने उसको जहन्नम की तरफ धकेल दिया। अल्लाह ने उसको जहन्नम की तरफ धकेल दिया एक जुमले की वजह से। अल्लाह दिन का काम किससे ले ले, किसी को पता नहीं कि दिन का काम तो अंदर की तलब से खुलता है, अंदर की कुर्बा के जिम्मेदार कौन, कि वही जिम्मेदार है जो कुर्बानी के साथ चलता है। अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ वरासत नहीं है, नबूवत में वरासत नहीं, तबलीग में वरासत नहीं, यहाँ कुर्बानी है। दावत का काम वरासत से नहीं चलता, दावत का काम तो रोने से चलता है। हमारे काम में जोर नहीं है, हमारे काम में जारी है। दावत का काम जोर से नहीं चलेगा, दावत का काम तो जारी से चलेगा। जोर बहुत मजबूत हूं मैं, दावत का काम जोर से नहीं चलता, दावत का काम तो जारी अल्लाह के सामने रातों की तन्हाई में रोने से चलेगा। अगर हमारे हमारे पास यूसुफ अलैहि सलाम की तरह हुस्न और जमाल नहीं, तो कम से कम याकूब अलैहि सलाम की तरह रोना पैदा कर ले। यूसुफ अलैहि सलाम की तरह न जमाल है न जलाल है, तो याकूब अलैहि सलाम की तरह रोने वाले बन जाए तो अल्लाह काम बना देगा, जैसे याकूब के काम बनाए, याकूब अलैहि सलाम के काम बनाए। ये सारी बातें कुरान से कर रहा हूं। याकूब अलैहि सलाम के अल्लाह ने काम बनाए, किससे बनाए, कि रोते रोते कि रोते रोते उनकी आंखें सफेद हो चुकी थी, बिनाई खत्म हो चुकी थी। यूसुफ अलैहि सलाम की तरह हुस्न जमाल न मिल सके तो याकूब अलैहि सलाम की तरह जारी पैदा कर लो, अल्लाह काम बना लेगा। याकूब अलैहि सलाम को क्यों अल्लाह ने नाबीना किया? इब्ने कसीर की रिवायत, पक्की रिवायत, याकूब अलैहि सलाम तहज्जुद की नमाज पढ़ रहे हैं और यूसुफ अलैहि सलाम सामने सो रहे हैं। यूसुफ अलैहि सलाम का हुस्न, 11 बेटे हैं, 11वां बिन्यामीन है, 12वां यूसुफ अलैहि सलाम है। यूसुफ अलैहि सलाम को अल्लाह ने ऐसी खूबसूरती अता फरमाई थी कि आधी खूबसूरती अल्लाह ने पूरी दुनिया के इंसानों पर तकसीम फरमाई और आधी खूबसूरती अल्लाह ने यूसुफ अलैहि सलाम पर तकसीम फरमाई। उसने यूसुफ दमे ईसा यदे बैदा दारी आचे हमा खुबा दार तू तनहा दारी। न यूसुफ अलैहि सलाम का जमाल अल्लाह के नबी की खूबसूरती सबसे ज्यादा है। मेरे नबी को छोड़कर यूसुफ अलैहि सलाम की खूबसूरती पूरे आलम के इंसानों से ज्यादा थी। قَالُوا مَا هَذَا إِلَّا بَشَرًا إِنْ هَذَا إِلَّا مَلَكٌ كَرِيمٌ। جب زلیخا اپنی تہمت کو چھپانے کے لیے جب اس نے دعوت کی تھی، فَلَمَّا سَمِعَتْ بِمَكْرِهِنَّ أَرْسَلَتْ إِلَيْهِنَّ وَأَعْتَدَتْهُنَّ مُتَّكَأً وَآتَتْ كُلَّ وَاحِدَةٍ مِنْهُنَّ سِكِّينًا وَقَالَتْ اُخْرُجْ عَلَيْهِنَّ। زلیخا نے مصر کے ماحول میں، مصر کے بعد مصر کے محل میں ساری مصر کی عورتوں کو جمع کیا، सुना कि मेरे बारे में मार्केट में अलग अलग बातें हो रही है, मेरी करियर के बारे में, मेरे किरदार के बारे में लोग गलत बयानी दे रहे हैं यहाँ की औरतें, तो सबकी खाने की दावत की। فلما سمعت بمكرهن ارسلت اليهن واعطتهن متكئا। सबके लिए बेहतरीन किस्म की मेज रखी और ऊपर फर रखी और हाथ में छुरी दी। फिर कहा यूसुफ को, यूसुफ साहब को पता नहीं बाहर क्या मंजर है। फिर जुलेखा ने कहा यूसुफ तो गुलाम थे, तो वकार उखरुज इलैहिन, थोड़ा बाहर आओ ना यूसुफ। फलम्मा रअयनहु अकबरनहु वकत्तअना अयदीहुन, फौरन वहां की औरतों ने अपने छुरियों से अपने हाथों को काट दिया। फलम्मा, सेब काटने की जगह फल काटने की वजह खूबसूरत इतने थे कि अपनी उंगलियों को ही काट डाली, पता नहीं चला। और क्या बोली, इन हादा इल्ला मलकुन करीम, ये कोई इंसान नहीं है तो कोई फरिश्ता लग रहा है। ऐसा फरमाती है, मिस्र की औरतों ने यूसुफ अलैहि सलाम को देखकर अपनी उंगलियां कटवा दी, काश मेरे महबूब को देखती तो अपने गर्दने कटवा देती। ये मेरे नबी का हुस्न और जमाल था। यूसुफ अलैहि सलाम की खूबसूरती थी। यूसुफ अलैहि सलाम नमाज, याकूब अलैहि सलाम नमाज पढ़ रहे, यूसुफ अलैहि सलाम सामने सोए हैं। छोटे बेटे की मोहब्बत बाप के दिल में ज्यादा होती है, तो नमाज की नियत बांधी याकूब अलैहि सलाम ने। नमाज किसके लिए है बोलो, कुल इन सलाती व नुसुकी व महयाय व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन ला शरीक ला व बिदालिका उमिरतु व अना अव्वलुल मुस्लिमीन। ए मुहम्मद सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम, आप फरमा दीजिए मेरी नमाज भी
मेरी कुर्बानी नहीं, मेरा जिंदा रहना, मेरा मरना रब्बुल आलमीन सिर्फ तेरे लिए है। तंदुरुस्ती भी तेरे लिए, बीमारी भी तेरे लिए, जीना भी तेरे लिए और मरना भी तेरे लिए, और नमाज भी तेरे लिए और कुर्बानी भी तेरे लिए। सारी इबादत वाला मैं तेरे लिए कर रहा हूँ। तो नमाज में नजर पड़ गई यूसुफ अलैहिस्सलाम पर, याकूब अलैहिस्सलाम की। जितना इंसान बड़ा होता है, इम्तिहान बड़ा होता है। अल्लाह तबारक व तआला अंबिया अलैहिस्सलाम की तरबियत करते हैं। दावत का काम तरबियत का है, खाली घूमने का नहीं है। दावत तरबियत चाहती है, और जितने भी आमाले दावत, ये आमाले दावत आमाले तरबियत है। चाहे वो तालीम का हल्का हो, उमूमी गश्त हो, जितने भी इज्तिमाई 8 आमाल है, इनफिरादी 8 आमाल है। रात को सोते वक्त मुहासबा करें कि इनफिरादी आमाल में कोई अमल रहा है, या अल्लाह के रास्ते के निकलने के जमाने में इस्तेमाल अमल को कभी रही है। अल्लाह के सामने तौबा करें, मुहासबा करो। हासिबू अनफुसकुम कबल अन तुहासबू, अपने नफ्स की निगरानी किया करो उससे पहले कि तुम्हारे अमल का हिसाब अल्लाह की बारगाह में होवे। ये मुहासबा करने से आदमी बच जाता है। मकाम पर रहकर भी आदमी सोचे, रात को सोते वक्त मेरा दिन में अमल कारोबार में कितना गुजरा, मस्जिद में कितना गुजरा, मुलाकातों में कितना गुजरा, कि मेरा जबान बहुत चलती है, मेरा अमल बहुत चलता है। ऐसा न हो कि जबान से मुजाकरे दिल के ज्यादा हो, अमल जीरो हो। अदा फरमाते थे, अमल की जगह ले ली बातों ने और मेहनत की जगह ले ली मुजाकरों ने। कि मेहनत की जगह पर आ गए मुजाकरे और अमल की जगह पर आ गई बातें। अमल की जगह ले ली बातों ने, मेहनत की जगह ले ली मुजाकरों ने। अदा फरमाते थे, दीन में मेहनत करो हड्डियों को फिराने वाली, और रातों को दुआ करो दिलों को तड़पाने वाली। फ़ैदा फरग तफन सब, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम, आप थका देने वाली दावत की मेहनत से फारिग हो जावे। इब्न कसीर में लिखा है, दावत से नहीं थका देने वाली दावत। नबी जी थका देने वाली दावत से आप फारिग हो जावे ना, तो आपका काम है नसब उस लकड़ी को बोल, जिस लकड़ी को जमीन में गाड़ दिया जावे। नबी आप नमाज में आ जाओ, मेरे सामने इबादत में खड़े हो जाओ, कि तो मुलाकातें करके घर नहीं जाना, कि मुलाकातें करने के बाद फिर नमाज पढ़नी है। उससे क्या होगा, अल्लाह ताला मुखातब के दिल को नरम कर देगा। थका देने वाली दावत, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु तबारक अलैहि वसल्लम, थका देने वाली दावत से फारिग हो जाओ। फैला फरगत फनसब यातन फा, ये ताकी माल वस्त्र के लिए आता है। मुलाकातों से फारिग होते ही आपका काम इबादत में खड़े हो जाओ। अच्छा, मुनीब बदली फरमाद रजी अल्लाह तआला अन्हु, कि मैंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम को देखा है, जमाने जाहिलियत के बाद भी सलाम कबूल किया, क्या फजर की नमाज के बाद मुलाकातों में निकले। ढाई घंटे तो हमारे बुजुर्गों ने तरतीब से बनाए हैं। अभी हमारी जमात आनंद में काम कर रही है, वहां 8-8 घंटे वाले साथी हैं, 8-8 घंटे वाले। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ भी बहुत बड़ा काम करते हैं, पालमपुर में साथी जिम्मेदार 8-8 घंटे जिनके दिल में लगी है वो करते हैं, वो अमल करते हैं, मेहनत करते हैं। अल्लाह ने उनको लगाया है। अल्लाह से दावत की अजमत मांगो। रात की खलबत गंदी होगी तो काम से महरूम होने का खतरा है। बकौले मौला इब्राहिम साहब दावत बरकात हूँ, कि रातों की खलबतें जब गुनाहों के साथ मुलव्वस हो जाती है, दावत की अजमत अल्लाह दिलों से निकाल देता है। जिसकी खलबतें पाक होगी उसकी मजलिस पाक होगी, खलबत सही होगी मजलिस सही होगी। खलबत अल्लाह से मिलने के लिए है, खलबत गुनाहों में नहीं है, खलबत अल्लाह की मुलाकात के लिए है। मेरे आका सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम फजर की नमाज के बाद निकले, आप मुलाकात कर रहे थे, और पीछे आपका चाचा अबू लहब था, और अबू लहब कहता, लोगों उसकी बात मत सुनो, इन्नहु सादी, ये तो दीन से बद्दिल हो चुका है। सगा चाचा घर से मुखालफत है, सगा चाचा है घर से मुखालफत। हालांकि अल्लाह के नबी की पैदाइश पर अबू लहब ने अपनी बांदी को आजाद कर दिया था, अपनी बांदी को। अहले इल्म ने लिखा है, अबू लहब को हर सोमवार के दिन उसके आदाब में तख़फ़ीफ़ होती है, हैदर साहबा में। हर पीर के दिन मंडे के दिन अल्लाह उसके आदाब को हल्का करते हैं। क्यों? जब मेरे नबी की पैदाइश की खबर सुनी थी तो मारे खुशी के कि मेरा भतीजा पैदा हुआ है, अब्बा दुनिया से जा चुके थे, तो मारे खुशी के अपनी बांदी को आजाद कर दिया। जिस बांदी ने आकर खुशखबरी सुनाई थी, उसी दिन अल्लाह के नबी की पैदाइश की खबर सुनकर बांदी को आजाद किया, तो अल्लाह ने उसके पीर के दिन उसके कब्र में आदाब की तकलीफ हो जाती है। लेकिन मेरे नबी ने जब दावत का काम शुरू किया तो मुखालफत से हुई।
وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ, نبی جی سب سے پہلے اپنے قریبی خاندان کو ڈراؤ, ایسا رہو کہ بیٹا باپ تبلیغ میں ہو, بیٹا پبلک میں ہو نبی. لیکن دیکھو ساتھی محنت کرے, اللہ ہدایت دے گا. کبھی ایسا بھی ہوتا ہے بہت بڑا ذمہ دار بہت بڑا کام کرتے ہیں, کیا جو دوسروں پہ محنت کرتا ہوگا اپنے بیٹوں پہ محنت نہیں کرتا ہوگا؟ نوح علیہ السلام نے کتنی محنت کی, 250 برس دیکھی بیٹا کہ بیٹے نے ایمان قبول نہیں کیا, بلکہ جب عذاب آیا عذاب تو اس نے دلیل پیش کی, بیٹا گر کب مانا ولا تکم من الکافرین, ارے بیٹا اللہ کا عذاب پانی کا آ چکا ہے تو سوار ہو جا کشتی میں ہمارے ساتھ, کافروں میں سے مت ہو اللہ کے نافرمانوں میں سے. تو کیا دلیل کی؟ قال صحابی الی جبل یعصمنی من الماء, ابا گھبرانے کی ضرورت, آپ تمہارا کام کرو, میں تو پہاڑی پر چڑھوں گا جو مجھے پانی سے بچائے گا. تو فوراً نوح علیہ السلام کی تبلیغ بولی ہے, قال لا عاصم اليوم من امر اللہ الا من رحم, بیٹا اللہ کا عذاب آ چکا ہے, اللہ کسی کو چھوڑنے والا نہیں ہے مگر میرا اللہ جس پر رحم کرے. یہ بات چل لگی تھی, وہاں بینہم الموج فکان من المغرقین, سمندر کی موج نے باپ اور بیٹے کو الگ کر دیا, بیٹا غرق ہو گیا. اور میرے اللہ نے کہا نوح خبردار کبھی اس کو تم بیٹا مت کہنا. قال یا نوح انہ لیس من اہلک انہ عمل غیر صالح فلا تسألنی ما لیس لک به علم انی اعیدک ان تکون من الجاہلین. کیا قرآن کریم اللہ نے دعوت کو کھولا ہے, اے نوح یہ تیرا بیٹا نہیں ہو سکتا, اس کا عمل صحیح نہیں ہے, اس کا عمل صحیح نہیں, انہ عمل غیر صالح, یہ تیرا بیٹا نہیں ہے, تیرا بیٹا نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ دعوت کے کام کو سمجھاتا ہے. آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم فجر کے بعد ملاقاتوں میں نکلے, ابو لہب نے کہا اس کی بات مت سنو, اور آپ بات کر رہے تھے اور ایک انسان نے میرے نبی کے چہرے پر تھوکا, نبی کے چہرے پر, فمنہم من کفر فی وجہہ, اللہ کے نبی کے چہرے پر تھوکا ہے. نبی کا خوبصورت چہرہ, قرآن میں میرے نبی کے چہرے کی قسم کھائی, والضحا نبی تیرے روشن چہرے کی قسم. امام رازی کا 3 ترجمے ہیں, اس کے 1 ترجمہ یہ ہے, والضحا تیرے روشن چہرے کی قسم, واللیل اذا سجا تیری سیاہ زلفوں کی قسم, ما ودعک ربک وما قلا تیرا رب تجھے کیسے چھوڑ سکتا ہے, وللآخرت خیر لک من الاولى, نبی جی آخرت دنیا سے بہتر ہے, وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى, اے میرے محبوب اللہ تبارک و تعالیٰ میں تیرے قربانیوں کی بنیاد پر تجھے اتنا دینے والا ہوں کہ تو راضی ہو جائے گا. میرا نبی کو آخرت میں وہ مقام دے گا, جنت کی چابی میرے نبی کے ہاتھ میں ہوگی, حمد کا جھنڈا میرے نبی کے ہاتھ میں ہوگا, اللہ اکرام کرے گا محمد رسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کا. آپ اللہ کے نبی ہیں, قرآن اللہ نے نبی کی قسم کھائی ہے, نبی تیرے روشن چہرے کی قسم, نبی تیرے شہر کی قسم, لا اقسم بهذا البلد, نبی تیرے جان کی قسم, لعمرک انہم لفی سکرتہم یعمہون, نبی تیرے نبوت اور رسالت کی قسم, یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم, نبی کا اخلاق کی قسم, نون والقلم وما یسطرون, ما انت بنعمت ربک بمجنون, وان لک لاجرا غیر ممنون, وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ, اے میرے محبوب آپ تو اخلاق عظیمہ کے مالک ہیں. میرا نبی آگے ملاقات کر کے آگے نکلے, دوسرے اللہ کے نبی کے چہرے پر مٹی ڈالی, وَمِنْهُمْ مَنْ فَسَى عَلَيْهِ التُّرَى, ایک نبی کے چہرے پر تھوکا, نبی کے چہرے پر مٹی ڈالی. آپ تھوڑے آگے گئے اللہ کے بندوں کو دین کی دعوت دینے کے لیے, ایک انسان میرے نبی کو گالیاں بولی, وَمِنْهُمْ مَنْ سَقَّهُ حَتَّى انْتَصَفَ النَّهَارِ, یہاں تک کہ زوال کا وقت ہو چکا, زوال کا وقت, سورج ڈھلنے کا ظہر کا وقت شروع ہو چکا ہے. فجر کے بعد تو میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ المکرمہ کی گلیوں میں اللہ کے بندوں کو اللہ کی دین کی دعوت دے, نبی نبی کا مقام کی طرح اونچا, نبی ان الجنت لحرمت علی الانبیاء حتی ادخلها, میرے نبی نے کہا نبی, میرے نبی نے فرمایا تمام نبیوں پر جنت حرام ہے جب تک یہ محمد عربی صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم جنت میں داخل نہ ہو جائے, وانها لحرمت علی الامم حتی تدخلها امتی, تمام امتوں پر بھی جنت حرام ہے جب تک یہ محمد عربی صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی امت جنت میں داخل نہ ہو جائے. نبی کی برکت اس امت کا بھی مقام ہے,
خیر امت خیر امت, اس کی تفصیل میں جاؤ کیا قرآن نے باتیں کی ہے. خیر امت کا لقب کیوں ملا ہے؟ تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر, یہ صرف نماز پڑھنے والی امت نہیں ہے, اپنی نماز کے ساتھ دوسروں کی نماز کی فکر کرتی ہیں, امت کو بھلائی کا حکم کرتی ہیں, گھر گھر جا کر ملاقات کرتی ہیں, اللہ کے بندوں کو اللہ سے قریب کرتی ہیں. خیار من امتی من دعا الی اللہ وحبب عباده الی اللہ رواہ ابو داؤد. میری امت کا سب سے بہتر انسان وہ ہیں جو اللہ کے بندوں کو اللہ کا محبوب بنا دے, اللہ کے بندوں کو دعوت دے کر اللہ کا محبوب بنا دے. جب انسان اللہ کے بندوں کو من دعا الی اللہ اللہ کی طرف بلائے گا, وحبب عباده اللہ, تو وہ بندہ اللہ کا محبوب بن جائے گا. جب اللہ کا محبوب بن جائے گا اللہ اس کی دنیا اور آخرت کے مسائل کو حل کر لے گا. میرے نبی کو لوگوں نے گالیاں بولی, یہاں تک کہ سورج سر پر آ چکا, گھر پر تشریف لائے, آپ کے چہرے پر تھوک بھی ہے اور آپ کے چہرے پر گرد و غبار بھی ہے, گالیاں سن سن کے دل ٹوٹ چکا ہے اور آپ گھر پر تشریف لائے. آپ کی پیاری بیٹی زینب نے میرے نبی کو دیکھ لیا, گھر پر آئے کہ چہرے پر تھوک بھی ہے, مٹی بھی ہے, گالیاں سن سن کے چہرے پر اثرات ہے. وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ, میرے اللہ نے میرے نبی کے بارے میں کہا, نبی ہم جانتے ہیں تیرا سینہ تنگ ہو رہا ہے. مستا کی ستانے والے اللہ کو معلوم تھے, لیکن دعوت کی ابتدا گراوٹ ہے, دعوت کی انتہا کامیابی ہے. بدایت الدعوۃ المکر ونہایتہ النجات, کہ دعوت کی ابتدا ناگواریوں سے ہوگی اور دعوت کی انتہا کامیابی سے ہوگی. نبی ہم جانتے تیرا سینہ تنگ ہو رہا ہے. انا کفیناک المستہزئین, گھر پر آئے بیٹی میرے نبی کو دیکھ لیا اور دیکھنے کے بعد کہا, ابا جان, فاقبلت جاریہ تم بحسن من ماء, پیارے میں پانی کو لے کر میرے نبی کے چہرے کو صاف کر رہی تھی اور ٹپ ٹپ زینب کی آنکھوں سے آنسو گرے تھے, تو میرے بیٹے نبی نے اپنے بیٹے کو روتا دیکھا تو آپ نے کہا, زینب مت رو, اللہ تعالیٰ تیرے ابا کی آسمانوں پر حفاظت کر رہا ہے. یوسف علیہ السلام نماز پڑھ رہے ہیں یعقوب علیہ السلام کے سامنے, نماز کس کے لیے ہے؟ اللہ کے لیے ہے. تو نماز میں نظر پڑی بیٹے کی طرف, کتنا خوبصورت بیٹا ہے. اللہ نے کہا, یعقوب نماز میں میرا غیر, الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین, یہ اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں, دل میں صرف تو ہی تو ہے اور تجھ ہی سے مدد طلب کرتے ہیں, زبان سے ایاک نعبد و ایاک نستعین ہے اور دل میں بیٹے کی محبت ہے, نظر بیٹے پر ہے. یعقوب خبردار, جس آنکھ سے تُو نے اپنے بیٹے کو دیکھا ہے اس آنکھ کو میں نابینا کر دوں گا, جس بیٹے کو تُو نے قریب سے دیکھا ہے اس بیٹے کو میں تُجھ سے جدا کر دوں گا. 40 سال تک بیٹا یعقوب, بیٹا یوسف علیہ السلام یعقوب علیہ السلام سے جدا رہے اور روتے روتے اپنے بیٹے کے فراق میں روتے روتے سورہ یوسف کا قصہ پڑھوں گے, عجیب قرآن کریم کی باتیں اس میں لکھی ہوئی ہیں, دعوت کے اصول اللہ نے سورہ یوسف میں کھولے ہیں اور آخر میں اللہ نے فیصلہ سنا دیا ہے, انہ من یتقی ویصبر فان اللہ لا یضیع اجر المحسنین. سورہ یوسف کے ختم پر اللہ نے کہا, جس کی زندگی میں صرف دو باتیں ہوگی اللہ اس کی محنت کو کبھی ضائع نہیں کرے گا, جس کی زندگی میں تقویٰ ہوگا. یوسف علیہ السلام زلیخا کی دعوت سے بچے ہیں اور زلیخا کی دعوت سے گناہ کے کام میں نہیں آئے بلکہ اپنے آپ کو دوڑایا ہے. جو اپنے آپ کو متقی بنائے گا ویصبر, اور جو صبر سے زندگی گزارے گا, صبر کا ایک ترجمہ ہوتا ہے جمنا, جو دین کے کام میں جمے گا. میرا اللہ کا قانون ہے, لا یضیع اجر المحسنین, اللہ تعالیٰ نیک کام کرنے والوں کے اللہ اجر کو ضائع نہیں کرتا. حالات آتے ہیں, حالات گھبرانے کا نہیں, حالات تو تربیت کے لیے آتے ہیں, حالات آتے ہیں تربیت کے لیے اور مدد آتی ہے تسلی کے لیے. حالات کسی انسان کو ہلاک کرنے نہیں آتے, اللہ تربیت کرتا ہے. انما العطایا علامت للبلایا, عربی کا مقولہ ہے کہ عطایا بلاؤں پر سوار ہو کر آئیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے جو عطایا ملنے والے ہیں, جو بخشش ملنے والی ہے, یہ بغیر حالات کے نہیں مل سکتی.
अल्लाह पाक अंबिया अलैहिस्सलाम को आजमाते हैं, उलमा को आजमाते हैं, अहले दिल को, बुजुर्गों को आजमाते हैं, दीन के काम करने वाले दावत के साथियों को आजमाते हैं। घरों पर हालात है, घर नहीं है, घरों में परेशानियां हैं। अल्लाह जन्नत में अल्लाह हमारी पेशानियों पर अंबिया का नूर दिलवाएगा, ये अल्लाह का वादा है। या मेरी यौम अल कियामत नूरहुम मिसल नूरिहिम अल अंबिया, कल कयामत के मैदान में अल्लाह तबारक व तआला उनकी पेशानियों पर अल्लाह पाक अंबिया का नूर दिलवाएगा। तो जो अल्लाह के दीन की बात को सुनते हैं और सुनने के बाद अच्छे तरीके पर अमल करते हैं, सलमान फारसी मदीना मुनव्वरा में रहते थे और अबू दरदा मुल्क के शाम में रहते थे, तब अबू दरदा ने सलमान फारसी को खत लिखा, सलमान मदीना मुनव्वरा छोड़ो, मुल्क के शाम आ जाओ। मुल्क के शाम कि क्यों मुल्क के शाम? के दोनों दोस्त के मुल्क के शाम की हवा बड़ी मुतदिर है, मदीना खजूरों का इलाका है, हिजाज का इलाका में खजूर के सिवा कुछ नहीं पकता था, और मुल्क के शाम कुरान करीम अल्लाह ने जहां कहा बारकना बारकना हौलहू, इससे मुराद सरजमीन सीरिया है, सरजमीन मुल्क के शाम, जहाँ जैतून की खेती है, अच्छे फल हैं, आबो हवा बड़ी मुतदिर है, और मुल्क के शाम नदियों का मस्कन भी है, नदियों का मदफन भी है, अंबिया अलैहिस्सलाम के रहने की भी जगह है, और अंबिया अलैहिस्सलाम के दफन होने की जगह मुल्क के शाम में फलस्तीन है, सीरिया है, उर्दुन है, और लबनान, ये चारों को मुल्क के शाम बोला जाता था, अब कुबड़े हुए, ये चारों का इलाके को मुल्क के शाम बोलते हैं। कि सलमान मदीना छोड़ो, मुल्क के शाम आ जाओ, कि मुल्क के शाम की हवा बड़ी मुतदिल है। सलमान फारसी ने खत का जवाब दिया कि अबू दरदा, कोई जमीन किसी इंसान को कीमती नहीं बनाती, आदमी की कीमत तो उसके अमल से होती है। क्या कोई भी जमीन हो, फिर हदीस पाक सुनाई, मन बत्ता भी अमल हो लगुसरा भी नसग हो, कि जिस आदमी को उसका अमल उसको नीचे गिरा दे, उसकी बिरादरी उसको आगे नहीं बढ़ा सकती। कि मुल्के शाम का इलाका बड़ा अच्छा, सहद अली रजी अल्लाह तआला अन्हु और अमीर मुआविया के दरमियान जब इख्तिलाफात चले, इख्तिलाफ तो होगा, खिलाफ नहीं होना, इख्तिलाफ अलग है, खिलाफ अलग है, कि इख्तिलाफ तो होगा, घर में भी होता है, उलमा में भी होता है, कि इख्तिलाफ तो रहमत है, लेकिन खिलाफ, ये खिलाफ तो इंसान के खिलाफ दिल मुखालफत इख्तिलाफ होगा, रायों का इख्तिलाफ। अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की नमाज पढ़ा दे रफे एदन के बगैर इमाम साहब, वो नमाज में रफे एदन नहीं करते, रुकू में सज्दे में इमाम शाफी रफे एदन करते हैं, इख्तिलाफ है। इमाम शाफी इमाम हनीफा की कब्र पर गए, और कब्र पर जाने के बाद अपने शागिर्दों के साथ कब्र पर गए बगदाद में, तो वहां जाकर रफे एदन नहीं किया, इख्तिलाफ था, खिलाफ नहीं थे, तो शागिर्दों ने कहा हजरत आपका तो मस्का के रफे एदन पर ना रुकू में सज्दे में, फरमाया इस कब्र वाले के एहतराम भी नहीं किया। अबे नमाविया और अदाली के दरमियान चली थोड़ी बात, हजरते बिल्ली के बच्चे को, उनका नाम है अब्दुल्ला अब्दुल रहमान, अल्लाह के नबी की मजलिस में आते थे, वो बड़ी बड़ी आस्ती, वो कहते हैं कश्मीर की जमात वाले आस्ती ने बड़ी बड़ी, उसमें बिल्ली के बच्चे को लेकर आते थे, तो एक बार बिल्ली का बच्चा भागा चारू बयान में अल्लाह के नबी के मजलिस में, और बोलते हैं अरबी में हिर्रतुन बोलते बिल्ली को, और बिल्ली के बच्चे को बोलते हुरैरा, छोटा बच्चा, तो आपने कहा या अबा हुरैरा, ये बिल्ली के बच्चे के बाद तुम क्या करते हो, उनका नाम होगा अबू हुरैरा, पूरी दुनिया उनको नाम से नहीं जानती, अल्लाह के नबी के जबान से निकले जुमले से जानती है, अबू हुरैरा। अबू हुरैरा हजरत अली के साथ थे, हजरत अली के साथ जब खाने का वक्त होता था तो वो अमीर मुआविया के पास चले जाते थे खाने के वक्त में, तो लोगों ने कहा हमें अबू हुरैरा तुम अली की फौज में हो, और देखो हर फौज के कानून होते हैं, तुम अली के साथ हो और खाना यहाँ आते हो, फरमाया अली हक पर है तो मैं हक का साथ दूंगा, अली हक पर है तो मैं हक का साथ दूंगा, लेकिन तुम्हारा खाना अच्छा होता है, क्योंकि शामी लोगों का दस्तरखान वैसे होता था, या तो खजूरों के सिवा कुछ नहीं है, हिजाज वाले थे मक्का मदीना वाले, वह खजूर के सब में, और तुम शाम से आए हो, वहां तो अंगूर भी है और ये भी है, का तुम्हारा दस्तरखान का ठीक है खाओ। ये मोहब्बतें थी, मोहब्बतें थी, काम करते करते मोहब्बतें पैदा हो जाए। तो मैं कह रहा था अल्लाह के दीन की बात को ध्यान के साथ सुनने के बाद अच्छे तरीके पर अमल करना। अल्लाह ने उन दो तबके के बारे में फरमाया, यही वो तबका है जिनको अल्लाह ने हिदायत दी, उलाइकल्लज़ीना हदाहुमुल्लाह व उलाइका हुमुल अलबाब,
یہی وہ مجمع ہے جن کو اللہ نے ہدایت کی دولت سے مالا مال کیا اور یہ عقل مندوں کا مجمع ہے کہ اللہ کے دین کی بات کو سننے کے بعد اس پر عمل کرنا. کہ عمل کیا ہے؟ کہ تبلیغ کو اپنی صلاحیت کو ٹھکانے لگانا, صلاحیت کو ٹھکانے لگانا. میرے نبی نے فرمایا الناس معادن کا معادن الذهب والفضه, کہ لوگوں کے پاس ایسی صلاحیت ہے جیسے سونے اور چاندی کی کانے. یہ پانم پورے پتہ چل جائے کہ زمین کے نیچے سونا ہے تو زمین قیمتی بن جائے گی, اس زمین کے نیچے زعفران ہے وہ زمین قیمتی بن جائے گی, اس زمین کے نیچے پیٹرول ہے تو وہ زمین قیمتی بن جائے گی. کہ لوگوں میں ایسی صلاحیت ہے جیسے سونے اور چاندی کی کانے, لیکن صلاحیت لگتی ہے حمس پر, نفسانی خواہشات پر لگتی ہے, منمانی پر, ربمانی پر نہیں. منمانی چاہیے تو تبلیغ میں نکلے, نہیں چاہا تو نہیں نکلے. ربمانی تبلیغ کا کام کا خلاصہ نفس کو کچلنا ہے اور مشورے پر چلنا ہے. کہ نفس کو کچلو مشورے پر چلو. کہ مشورے میں کیا؟ کہ مشورے کی بنیاد نفسانیت کو ختم کرتی ہے. صحابہ نے بڑی مانی بات, اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک وسلم مسجد کے اندر, مسجد میں دیکھا مسجد پورا مجمع, کوئی ادھر کھڑا ہے کوئی ادھر کھڑے صحابہ, تو آپ نے کہا اجلسو بیٹھ جاؤ اجلسو. ایک صحابی نے حضرت عبداللہ بن مسعود مسجد کے دروازے کے پاس کھڑے تھے وہی بیٹھ گئے جہاں چپل رکھنے کی جگہ ہوتی ہے, تو کہا عبداللہ تم وہی بیٹھ گئے, آپ کا جو اشارہ ہے یہ لوگوں کی طرف ہے جو مسجد نبی میں کھڑے ہیں. تو کہا میرے نبی نے مطلق کہا ہے بیٹھ جاؤ اگر میں نہیں بیٹھا نا, اور اگر میری موت آ گئی تو کل قیامت کے میدان میں نبی کے لائے ہوئے دین پر کبھی نہیں اٹھوں گا. زندگیوں میں اطاعت تھی, اطاعت بہت بڑی چیز ہے. وَإِن تُطِعُوا تَهْتَدُوا, کہ اطاعت کرو ہدایت پاؤں گے, اسے ہمارے تبلیغ میں اطاعت ہے. مولانا محمد صاحب دعوت برکات فرماتے ہیں کہ مجھے مولانا علی جیسا نبی نے نصیحت فرمائی, احمد صاحب اپنے اوپر نگراں مقرر کرنا, اپنے اوپر نگراں مقرر کرنا. جو بڑوں کی نگرانی میں چلتا ہے اللہ اس کی حفاظت کرتا ہے. ہمارے بڑے کون؟ ہمارے مسجد کے ساتھی, ہمارے مسجد کے ساتھی ہمارے بڑے ہیں, ہمارے علماء ہمارے بڑے ہیں, ان کی نگرانی میں چلے. کہا ٹوکنے والا مقرر کرو, ٹوکنے والا, کہ ٹوکنے والا مقرر ہوگا نا تو ہماری تربیت ہوگی, کہ ٹوکنے والا ہمیں ٹوکے ہماری غلط باتوں پر. کہ جماعت میں کبیر ہوتا ہے, سب ساتھی امیر نہیں ہوتے, اس جماعت میں ایک ذمہ دار ہوتا باقی ساتھی معمول ہوتے ہیں. اور امیر اچھے طریقے پر ساتھیوں کی تربیت تو اللہ کرتا ہے لیکن ساتھیوں کی اصلاح کرتا ہے. اللہ تعالیٰ امیر کے دل پر کام کھلتا ہے, ذمہ دار کے دل پر اللہ کاموں کو الہام کرتا ہے. کہ اطاعت آ جائے, من مانی نہ ہو, اطاعت ہو. بھائی تو تختر اطاعت کروں گے تو ہدایت ملے گی. ہیں ڈاکٹر, ڈاکٹر نے جو کہا ہے تو دوا بھی پینی ہے اور پرہیز بھی کرنا ہے. یہ مانا ڈاکٹر کی نگرانی میں رہتا ہے اور پرہیز بھی کرتا ہے کہ ڈاکٹر کی بات کو مانتا ہے. میرے نبی اللہ نے بڑی صلاحیت ہے, صلاحیتوں کو دین کے کام میں لگاؤ. کہ صلاحیتوں کو ٹھکانے لگاؤ. کہ ٹھکانے کا لگانے کا مطلب کیا ہے؟ جہاں کہاں ہے وہاں لگاؤ. جان کے لگانے کی جگہ الگ ہے, مال کے لگانے کی جگہ الگ ہے. اور جان امانت ہے, مال امانت ہے, نعمت بھی ہے امانت بھی ہے. جس طرح جان و مال اللہ تبارک و تعالیٰ کی دی ہوئی نعمت ہے, اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کی دی ہوئی امانت ہے. امانت کا مطلب یہ ہوتا ہے اس میں خیانت نہیں کر سکتے. کہ جان کہاں لگے گی؟ کہ خواہشات پر نہیں لگے گی, حکم پر لگے گی. اور مال بھی حکم پر لگے گا, مال حکم پر لگے گا. حضرت عائشہ فرماتی ہیں ایک بار مدینہ منورہ میں شور ہوا, مدینہ میں, حضرت عائشہ نے فرمایا خادم کو کہ جا کر مدینہ منورہ میں جا کر دیکھو کسی نے حملہ تو نہیں کر لیا, اتنا شور ہو رہا ہے مدینہ میں. تو غلام دوڑتا دوڑتا مدینہ منورہ کی مارکیٹ میں گیا تو وہاں جا کر دیکھا تو ٹاپ پہ صحابہ ہے نا اشرے مبشرہ عبد الرحمٰن رضی اللہ تعالیٰ, جن کو میرے نبی نے کہا رحمان کے تاجر ہیں, ان کا سامان اونٹوں کا آیا ہوا ہے ایجپت سے مصر سے, اور اتنا سارا مال آیا ہے کہ پیدا اونٹ مدینے کی مارکیٹ میں ہے اور اکیلے اونٹ مصر کے بازاروں میں ہے ندے ہوئے. اتنا مال تھا. میرے نبی نے کہا عبد الرحمٰن رحمان کے تاجر ہے, مال فتنہ نہیں ہے, مال نعمت ہے. لیکن کس کے نعمت ہے؟ اچھے آدمی کے لیے. حدیث مسلم شریف کی نعم المال للرجل الصالح, کہ مال اللہ کی نعمت ہے نیک آدمی کے لیے, اور برے آدمی کے لیے, کہ برے آدمی کے لیے مال فتنہ ہے, آزمائش ہے. نیک آدمی کے لیے مال نعمت ہے. اسے مولانا ابراہیم صاحب فرماتے ہیں پہلے دیندار بنو پھر مالدار بنو. کہ مال کی پھر مال صلاحیت پر, منمانی پر نہیں لگے گا, پکنک میں, کہ مال اللہ کے دین کے مسائل پر لگے گا.
अब्दुलरहमान का मारा हुआ है और सारे के सारे गरीब भी हैं, यतीम भी हैं और छोटे छोटे व्यापारी माल को लेने के लिए खड़े हैं। खादिम को जाकर आयशा को बताया, आयशा ने फरमाया, खादिम को जाकर कहा, अब्दुलरहमान को जाकर कहे तो अब्दुलरहमान इतना सारा माल बोलते हो, जन्नत में कैसे जाओगे? हलाल हुआ हिसाब उन, हराम हुआ अजाब उन, के हलाल माल का तो हिसाब है, हराम पर तो अजाब है। हलाल का हिसाब देना पड़ेगा, माल ज्यादा है, हिसाब तो देना है। जब ये जुमला उस खादिम ने मदीना मनोवरा की मार्केट में तमाम व्यापारियों के बीच में कहा, मदीना मनोवरा के बड़े सहाबी अब्दुलरहमान बिन औफ ने सारा का सारा माल इसी वक्त दीन के मसाइल पर खर्च कर दिया, यतीमों पर, गुरबा पर, अल्लाह के दीन के तकाजों पर। और फरमाया, आयशा को जाकर कह दो हम जन्नत में ऐसे जाएंगे। आसान रास्ता बताया कि माल लगा सलाहियत पर, माल लगा ठिकाने पर, कुर्बानी ठिकाने पर लगी, माल की कुर्बानी ठिकाने पर लगी, के जान की कुर्बानी, के जान की कुर्बानी ठिकाने पर लगे, जहां तहां है वहां लगे। खत्ताबों के पास मदीना मनोवरा के मक्कतुल मुकर्रमा के बड़े बड़े शरीफ लोग बैठे थे, जो बाद में इस्लाम कबूल किया, के परवा बिन अबू जहल, अबू सुफयान बिन हारब, सुहेल बिन अमर, बड़े बड़े हिशाम बिन अमर, ये मक्का के चौधरी थे, बड़े थे व्यापारी, इस्लाम बहुत लेट कबूल किया। इस्लाम को साथ देने वाले गुरबा है, गुरबा कंजुल उम्मल के गरीबाज में मुताले में मिली कि मेरे नबी ने कहा मेरी उम्मत के गुरबा कहाँ है, मेरी उम्मत के गुरबा। तो साहबा ने कल्ला कर दी, मन हुमुल गुरबा, आपकी उम्मत के गुरबा कौन? तो मेरे नबी ने अजीब जवाब दिया, जब दीन के काम में पछते आ रहे हो और गुरबा अपने दीन, अपने अपनी जान को अल्लाह के रास्ते में लगाकर दीन को तकवीयत दे, ये मेरी उम्मत के गुरबा है। इतनी बड़ी बशारत है, मेरे नबी ने बशारत सुनाई गरीबों के लिए, अल्लाह के दिन का काम करो। मेरे नबी के जमाने में मालदार भी थे, गरीब भी थे। गरीबों का दिन अलग था, मालदारों का दिन अलग था। ये गरीबों का दिन के गरीब सवाल नहीं करते थे और गरीब दिन के तकाजे में हटते नहीं थे। अबू लैला फरमाते हैं कि मैं इब्ने यामिन नजरी और अब्दुल मुगफ्फल के पास गया, दो मदीने के सहाबी अंसारी, दोनों रो रहे हैं कि इब्ने यामिन नजरी और अब्दुल मुगफ्फल रज़ियल्लाहु अन्हु दोनों रो रहे हैं। इब्ने यामिन ने पूछा, मालिक की तुम दोनों रोते क्यों हो? कहा, हमारे पास माल नहीं है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम अल्लाह के रास्ते में जा रहे हैं और सहाबा का मजमा अल्लाह के नबी के साथ है, दूर का सफर है, हमारे पास ऊंटनी नहीं, सवारी नहीं, हम अल्लाह के नबी के पास गए थे तो आपके पास देने के लिए कुछ भी नहीं था, इसलिए हम रो रहे हैं कि अल्लाह के दीन का तबादला छूट रहा है। पढ़ो हयातुस सहाबा। इब्ने मुगफ्फल ने दोनों को सवारी दी, जब दोनों को सवारी दी तो आपने फरमाया, सवारी देने वाले को जन्नत की बशारत हो, सन्नत की बशारत हो। एक सहाबी ने भी शादी हुई थी, अल्लाह के रास्ते में पैदल सफर था तो थोड़े किनारे किनारे चल रहे थे। आपने कहा, भाई किनारे किनारे क्यों चलते हो? या रसूल, नई नई शादी हुई है, कपड़े कभी मेरे वहां पे फरमाया, अरे तुम बीचों बीच चलो, अल्लाह के रास्ते की गुबार तो जन्नत की मुश्क है। तो फौरन आ गए बीच में, जन्नत की मुश्क है, अल्लाह के रास्ते का गुबार आखिरत में तोला जाएगा। अल्लाह के रास्ते का फजाइल सुनाए, जब अल्लाह के रास्ते का गुबार तोला जाएगा तो अल्लाह के रास्ते का घश, अल्लाह के रास्ते के तारीफ के हल्के, जान और माल की कुर्बानी को ठिकाने लगाने के बाद क्या क्या मिलेगा, इंसान तसव्वुर नहीं कर सकता। माना हुसैन मदीना मुरद्दा उमर मदहू अल्लाह की कब्र को नूर से मुनव्वर फरमाए, बड़े आलिम थे, उनका रातों का रोना बड़ा मशहूर था। हज़रत इलियास रहमतुल्लाह अलैह के साथ सफर में माना मदनी सफर में है, मुफ्ती आजम मुफ्ती किफायतुल्लाह साहब भी हैं, हज़रत रायपुरी भी है, शेखुलिस्लाम ज़करिया साहब, बड़े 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 उलमा जिनका नाम लेते रहते ज़बान मीठी हो जाती है, मेवात के जमात मेवात में जलसे में जा रहे इज्तिमा में। खतरनाक गर्मी मेवात की सहरा जंगल, और इतनी खतरनाक गर्मी मेवात की गरम गरम लू। तो शेख साहब ने फरमाया, मौलाना साहब को हजरत मशवरा किया कि बहुत गर्मी है, चलो थोड़ी चादर ऊपर बैलगाड़ी पर थोड़ी चादर लगा दे तो कम से कम वहां की गरम गरम लू जो हमारे रुखसारों को खराब कर रही है, हम लू तो खत्म हो जाए। लेकिन इजाजत लेके हजरत मौलाना साहब से इजाजत, इताअत, बड़े बड़े उलमा बदरी क्या जानते उनका इलम। तो कहा, हजरत गर्मी बहुत है, थोड़ा सा ऊपर चादर उड़ा ले ताकि गरम गरम लू से बच जावे। गर्मी लगती है, मैं तो अल्लाह के रास्ते के सफर में जन्नत की बातें नसीब को लूट रहा हूं।
जन्नत की बातें नसीब को लूट रहा हूँ, मुझे तो यहाँ मेवात के सफर में गरम गरम लू में जन्नत की खुशबू नजर आ रही है। सफर में अपने आप बीती में लिखा है, इस जुमले के सुनने के बाद हमें जन्नत के मजे लूटते लूटते मेवात का सफर हो रहा था अल्लाह के रास्ते का। इस्तिदबार का दौर था, इस्तिकबाल का दौर है। जो इस्तिदबार के दौर में लगे हैं वो जानते हैं इस्तिकबाल के दौर वालों का भरोसा नहीं, उनको बड़ों की निगरानी चाहिए, पुरानों की निगरानी चाहिए। हमारे काम इस्तिकबाल नहीं है, हमारे काम इस्तिदबार है। हमारा काम शौक का नहीं है, हमारा काम डर का है। शौक में आजादी है, डर में पाबंदी है। शौक में आजादी है, डर में पाबंदी है। डर डर के काम करना, हमारा काम शान साजी का नहीं है, हमारा काम तो शान सोजी का है, शान बनाने का नहीं है। शान मौजों की कदर समंदर की वजह से है, मौजों की कदर बोलो समंदर की वजह से है। अगर समंदर न हो तो मौजे कीचड़ बन जाएगी। मेरे और आपकी जो इज्जत है वो तबलीग की बुनियाद पर है। लोग मुसाफा करते हैं, मुलाकात करते हैं, बदतरीन गुनेगार पहलानी जब अल्लाह के रास्ते में निकलता है घर से, तो बड़े बड़े उलमा कहते हैं भाई हुआ भी यार, तबलीग की कदर से हमारी इज्जत है। उमर, अल्लाह ने इस्लाम को इज्जत दी है, अल्लाह ने इज्जत दी है हमें इस्लाम से दी है। इस्लाम के अलावा कोई और रास्ता तलाश करेगा उमर तो जरीर हो जाएगा। जब मुल्क इस्लाम का सफर है ना, जब चाचा लेने के लिए फलस्तीन से बुलाए, वहां के यहूदी ने अबू दबिन जर्रा, खालिद बिन वलीद, ज़रा बिन अज़वर, शुरा बिन हसना, अमर बिन अब्द मादी करब, अदद कतादा, अबू नुमान बिन मुकर्रिन, ये बड़े बड़े सहाबा मुल्क इस्लाम में सोए हैं मेरे भाइयों। और इस वक्त उन्होंने खत लिखा आओ हजरत उमर को, तो गुलाम को कहते गुलाम तू भी तो इंसान है, मैं भी इंसान हूँ। अपने गुलाम असलम को कहा कभी तू सवार होगा कभी मैं सवार होगा। मुंडली की नकिल पकड़ के चल रहे हैं कि कभी मैं ऊंटनी की नकल पकड़ूंगा कभी तू। गुलाम की हैसियत तो नौकर से भी कम है। गुलाम अपनी आका की मर्जी के बगैर शादी नहीं कर सकता, नौकर तो तनख्वाह कम कर भाग जाएगा। नौकर अलग होता है, गुलाम अलग होता है। भगोड़े गुलाम पर तो गरीब है हदीस में, गुलाम अस्तम ऊंटनी पर क्या अभी मोमिन ना कि नहीं। इतने बड़े मर्तबे पर होने के बावजूद जिंदगी में सादगी आई। मेरे नबी ने कहा मां के जबल जाते हो यमन, और जब अल्लाह ने जब उनको छोड़ दे गए तो आपने फरमा माज अपने आप को ऐश परस्ती से बचाना। अल्लाह के नेक बंदे ऐश परस्ती को पसंद नहीं करते। इय्याक वत्तनअम फइन्न इबादल्लाहि लैसु बिलमुतनअमीन। ये माज अपने आप को सादगी में रखना, माज अल्लाह के नेक बंदे ऐश परस्ती को पसंद नहीं करते। जब इस्तिकबाल में गए अबू उबैदा बिन जर्रा इस उम्मत के अमीन, तो देखा पुराने कपड़े हैं, फटे हुए नहीं, पुराने कपड़े हैं, पैमन लगे हुए, अमीन मोमिनी उठनी की नकेल पकड़ी हुई है, गुलाम उसने ऊपर है। खुदा की कसम क्या मंजर होगा। मेरे नबी ने किस तरीके पर साथियों को बनाया था, क्या तरबियत थी सहाबा के अल्लाह के नबी ने। अबू उबैदा ने कहा ये अमीन मोमिनीन, ये इलाका थोड़ा वीआईपी जैसा है, मुल्क शाम का इलाका, यहाँ के लोग तहजीब तमद्दुन वाले हैं, आप अपने कपड़े बदल दें, अपने कपड़े बदल दें, पुराने कपड़े हम कपड़ा लेकर आए हैं। अबू उबैदा उनका मकाम तो हजरत उमर के नजदीक, क्यों? मेरे नबी ने कहा मेरे उम्मत का अमीर अबू उबैदा बिन जर्रा है, बहुत खामोश रहते थे, उनकी बात मानकर सुहरा के साथ उनकी बात मानकर कपड़े बदल दिए। थोड़े से आगे चले थे, फिर कहा अबू उबैदा मेरे पुराने कपड़े वापस लाओ, मुझे तो अंदर बदलता हुआ दिखाई दे रहा है, अंदर बदलता हुआ कि मैं कुछ हूं। जिस इंसान का जितना दिल साफ होगा उसके अयूब उस पर खुलेंगे, जिसका दिल जितना गंदा होगा उस पर दूसरों के अयूब खुलेंगे। कायदा है, जितना दिल पाकीजा होगा अपने अयूब उस पर अल्लाह खोलेगा, जितना दिल गंदा होगा दूसरों की बातें उस पर खुलेगी। वो तो अब उबैदा कर तेरे अलावा किसी और ने मुझे अगर ये कुर्ता पहनाया होता ना, तो मैं अपने लहजे से उसकी चमड़ी को लाल लाल कर देता। सलाहियतों को सही ठिकाने पर लगाना ये हमारी जिम्मेदारी है। तब उस सुफियान वगैरह सब बैठे बुजुर्ग के पास, ये मौना मदनी की बात कर, मौना मदनी फरमाते किसने कहा हजरत ये तबलीग वाले सवाब बहुत बताते हैं। ये क्या सवाब? कि गश्त में जाओ तो 7 लाख काम, अल्लाह के रास्ते में कदम कदम 700 कदम काम। आपकी क्या राय? मौना बुखारी से भी पढ़ा देते। फरमाया ये तो कम बताते हैं। कह रहे तो कम बताते हैं, अपनी अपनी बीवियों को छोड़कर और छोटे छोटे मासूम बच्चों को सिसकता छोड़ कर वो घरों से निकलते हैं, अल्लाह उनको वो देगा कि हम देखते रह जाएंगे। कुर्बानी अल्लाह को बहुत महबूब है।
इस वक्त मदीना के अनसार साहब आए गरीब हजरत उमर के पास, ये शरीफ बैठे हुए थे मक्का के, चौधरी बिलाल आए, सलमान आए, सब आए, सुहेब रूमू आए, तो कहा आओ आओ, हजरत उमर ने कहा आओ बिलाल आओ आओ, और यूं करके उनको चप्पलों पर जगह मिली मक्का वालों को, बड़े चुबा भी इस्लाम कबूल किया। अबू सुफियान ने कहा सुहेल देखा हमारी इज्जत देखी, हमको चप्पलों पर बैठने की जगह मिली, बड़े गरीब देखो ये देखो आगे बैठे हैं, उनको कुर्सियों पर बिठाया जा रहा है, उनको आगे बिठाया जा रहा है। सुहेल बिन अमर बड़े होशियार सहाबी ने फरमाया अबू सुफियान मलामत करने की जरूरत नहीं है, उनको भी दावत दी गई, हमें भी दावत दी गई, लेकिन हमने फला तलूमुनी वलूमु अनफुसकुम, उनको मलामत मत करो, अपने आप को मलामत करो, फला तलूमुहुम वलूमु अनफुसकुम, उनको मलामत मत करो, अपने को मलामत करो, उनको भी दावत दी गई, हमें भी दावत दी गई, उन्होंने कुर्बानी को कबूल किया दावत को, और हमने हमारी कुर्सियों ने और हमारी कारोबार ने कुर्बानी से रोक दिया इस्लाम कबूल करने से। ये भी पूरा मजमा चला गया हजरत उमर की खिदमत में, अमीर मोमिनीन हमसे गलती हो गई, आज हमने देख लिया हमारा मकाम, हम चाहते हैं चलो दुनिया में उनसे पीछे रह गए, कम से कम जन्नत में तो साथ में हो जावे, उसका कोई ताबीज बता दो, उसका कोई नुस्खा बता दो। हजरत उमर ने फरमाया इलश्शाम, मुल्क शाम अल्लाह के दीन की मेहनत चल रही है, गजवा चल रहा है, मुल्क शाम चले जाओ। जब हजरत उमर ने बात फरमाई तमाम के तमाम सहाबा इकराम जितने भी थे अरब के सरदारान सारे के सारे वहां से निकले हैं, और अबू जहल के भाई हिशाम बिन अमर मक्का के चौधरी थे और मक्का में लोगों में बहुत महबूब थे, जब वो निकले घर से हैदर सहाबा जिल्द अव्वल में लिखा है दूध पीते बच्चों को छोड़कर मक्कतुल मुकर्रमा की औरतें और मक्कतुल मुकर्रमा के जवान और बूढ़े सनियतुल विदा की घाटी पर आकर उनको छोड़ने के लिए आए हैं, और तमाम ऐसे हौलहू यबकून उनके इर्द गिर्द चीखे मारकर रोहे थे। इस हिशाम बिन अमर ने तकरीर फरमाई अबू जहल के भाई कि तुम क्यों रोते हो, मैं इसलिए नहीं जाता हूं कि मुझे मक्का से ज्यादा मुल्क शाम प्यारा है, मैं इसलिए नहीं जाता हूं, तबलीग की तस्किर की है, इन लोगों को भी दावत दी गई, मुझे भी दावत दी गई, लेकिन इन लोगों ने दावत को कबूल कर लिया, आज उनका मकाम कितना है, हमें हमारी कुर्सियों ने हमारे मालो दौलत की फरावानी ने हमें इस्लाम कबूल करने से रोक दिया। फिर एक जुमला फरमा अजीब जुमला फरमा अल्लाह की कसम ये मदीने के उहद पहाड़ के बराबर और मक्कतुल मुकर्रमा के तमाम पहाड़ों के बराबर मैं अल्लाह के रास्ते में सोना खर्च कर दूं तो जो मजमा अल्लाह के रास्ते में पहले चला गए उनके एक दिन के बराबर में नहीं आ सकता। मक्कतुल मुकर्रमा के पहाड़ों के बराबर गोल्ड सोना अल्लाह के रास्ते में खर्च कर दूं उनके एक दिन के बराबर नहीं आ सकता। ये कुर्बानी अल्लाह के रास्ते में जाकर लंबा वाकया है। फिर वहां पहुंचे हैं खालिद बिन वलीद जमात के अमीर थे और इकरमा ने कहा अपनी जीरा तोड़ी है और इकरमा ने कहा मेरे हाथों पर बेत हो जाओ, और अबू सुफियान बिन हरब इकरमा में भी जहल बड़े बड़े सरदार वहां अल्लाह के रास्ते में शहीद हुए हैं। और एक खालिद बिन वलीद ने फरमाया उमर को बता दो, उमर को बता दो वो काम हो चुका जो तुम्हारे पास कह के गए थे, जो तुम्हारे पास कह के गए थे। हमारा मजमा पालमपुर का मजमा अल्लाह ने शहर को कबूल किया है, खुसूसियत सिफात का हामिल शहर है। जब भी कुर्बानी की बात आई यहाँ के नौजवान खड़े हुए, यहाँ के जिम्मेदार खड़े हुए, यहाँ के पुराने खड़े हुए, अल्लाह ने कबूल किया है। हमारा मजमा कुर्बानी पर आवे दुनिया मतलब नहीं है। सहाबा फरमाते थे इन्नमा हिमुना अल आखिरा, हमारी बुनियाद आखिरत है, हमारी बुनियाद दुनिया नहीं है। मेरे आका इस उम्मत को छोड़कर गए हैं, सवार बजे की नमाज, मेरे आका इस उम्मत को काम करता हुआ छोड़कर गए हैं। सल्लमा इकबाल ने रोते रोते कहा है इसी गम खुसार की मेहनतों का मैंने अजीब सिला दिया, जिसे मेरे गम ने बुला दिया उसे मैंने जी से बुला दिया, मैं तेरे मजार की जालियों की मेहनतों में लगा रहा, तेरे दुश्मनों ने तेरे चमन में खीजा का जाल बिछा दिया। मेरे आका सब कुछ करके गए हैं, हमने मेरे नबी की मेहनत को बुला दिया, अल्लाह मुझे और आपको माफ फरमा। भाई खड़े हो जाओ, हजमुल्लाह साहब दो बातें फरमाई, एक बात ये चाहता हूँ हमारी जमाते करिया दर करिया अकलीम दर अकलीम, हमारी जमाते मजनून की तरह गांव गांव में घूम रही हो, और एक बात मैं चाहता हूँ हर साथी की तमन्ना अल्लाह के रास्ते में शहादत के जज्बे की हो, शहादत का जज्बा शहादत नहीं शहादत के जज्बे की हो, अल्लाह मुझे और आपको कबूल फरमाए। इसे मेरे भाई हमारा मजमा बहुत तसल्ली के साथ बैठा हुआ है, अल्हम्दुलिल्लाह भी जमात हालात का तासुर हम न रहे, जमात बेरू भी जा रही है अंदरू भी जा रही है, बहुत जमात काम कर रही है, तबलीग का काम अल्लाह ने चला दिया है दुनिया में, बुजुर्गों के रोने धोने पर मनोमन हमारे बुजुर्गों के आंखों से आंसू गिरे हैं। मेरे भाइयों से हमारा मजमा जम कर बैठे मेरे भाई इरादा तो अल्हम्दुलिल्लाह जहां की आपकी जो तारीख है अल्लाह के रास्ते में चार चार मजमे फोन तैयार है, खड़े होकर नामों को पेश करो, गुजारिश है कि मजमा जमा बैठे 10 मिनट इंशाल्लाह कोई तस्किर होगी मजमा जम कर बैठे, आपकी बरकत से किसी का नाम आएगा अल्लाह पाक आपको कबूल करेगा।
पहले रहना पड़ता है।